तो क्या आप लोग जानते हैं कि चाइना की मुर्गियां हमारी मुर्गियों से डबल क्यों होती हैं और ये हमारी इंडिया पाकिस्तान की मुर्गियों से ज्यादा मस्कुलर क्यों होती हैं और ज्यादा अंडे क्यों देती हैं। सबसे बड़ी वजह ये है कि ये हमारी तरह मुर्गियों को बंद कमरे में या बंद जगह पे नहीं रखते। ये इनका मानना है कि अगर मुर्गियों को बंद कमरे में रखेंगे तो बीमारियां भी लगेंगी मुर्गियों को और मुर्गियां कमजोर होती जाएंगी दिन। और दूसरी बात ये भी है कि चाइना की मुर्गियों का चिकन हमारी मुर्गियों के चिकन से ज्यादा बड़ा होता है और ज्यादा मस्कुलर और ज्यादा टेस्टी होता है। इन लोगों का मानना है कि अगर मुर्गा खुले मैदान में रहेंगी तो वो ज्यादा सेफ रहेंगी और ज्यादा मस्कुलर और ज्यादा तंदुरुस्त रहेंगी, जिसकी वजह से इनको अंडे और चिकन ज्यादा फ्रेश मिलेगा। आप लोगों ने अपने घर में मुर्गियां पाली हैं और कैसे रखी हैं और किस कंट्री से आप वीडियो मेरी देख रहे हैं। अगर इंडिया से हो तो लाइक करो, पाकिस्तान से हो सब्सक्राइब और कमेंट करो।